एडम्स एल मीन्स प्योर वाटर मतलब शुद्ध जल, शुद्ध जल। ईगल आइड मीन्स विथ अ कीन आई साइट, तेज नज़र वाला। ड्रा अ लाइन मीन्स सेट ए लिमिट अर्थात मर्यादा तय करना। इजी मनी मीन्स ब्राइब, रिश्वत, रिश्वत। ब्लू स्टॉकिंग मीन्स एन एजुकेटेड इंटेलिजेंट लेडी, एन एजुकेटेड इंटेलिजेंट लेडी, पढ़ी लिखी महिला। ब्लाइंड डेट मीन्स ए मीटिंग बिटवीन ए गर्ल एंड ए बॉय हु हैव नॉट मेट बिफोर, किसी अनजान व्यक्ति से मिलना। क्लोज सेव ए नैरो एस्केप, बाल बाल बचना। कॉक्स्योर मीन्स वेरी श्योर एंड सर्टेन मतलब सुनिश्चित होना। कम अक्रॉस मीन्स मीट बाय चांस मतलब अचानक मुलाकात होना। इन नो टाइम मीन्स इन अ वेरी शॉर्ट टाइम, थोड़ी ही देर में। बाई एंड लार्ज मीन्स ऑन द होल, संपूर्ण रूप से देखने पर, ऑन द होल, संपूर्ण रूप से देखने पर। चाइल्ड्स प्ले मीन्स अ वेरी इजी टास्क, बच्चों का खेल, अ वेरी इजी टास्क, बच्चों का खेल। ड्रॉन बैटल मीन्स अ बैटल और मैच इन विच नो पार्टी विंस, बराबरी की बाजी होना। डार्क हॉर्स मीन्स अनएक्सपेक्टेड विनर, अनएक्सपेक्टेड विनर, अप्रत्याशित जीत। बेक एंड कॉल मीन्स प्लीजेंट सिचुएशन ऑफ कंफोर्ट, प्लीजेंट सिचुएशन ऑफ कंफोर्ट, आज्ञा में रहना। बैड एग मीन्स अ वर्थलेस पर्सन, अ वर्थलेस पर्सन, अवांछनीय व्यक्ति। केव इन मीन्स इल्ल, झुक जाना। कैट्स पॉ मीन्स अ पर्सन यूज्ड बाय अनदर एज ए ड्यूप आर टूल, अ पर्सन यूज्ड बाय अनदर एज ए ड्यूप आर टूल, निजी स्वार्थ की पूर्ति में जिस व्यक्ति का प्रयोग किया जाए। ब्रिंग होम मीन्स टू एक्सप्लेन, टू एक्सप्लेन, समझाना। कट थ्रोट मीन्स टफ, टफ, कठिन। किक द बकेट मीन्स टू डाई, मर जाना। कम ट्रू मीन्स टू प्रूव ट्रू, सही साबित होना। एग ऑन मीन्स टू अर्ज somebody to do something that is generally wrong, to urge somebody to do something that is generally wrong, कुछ गलत कार्य करने के लिए प्रोत्साहित करना। डेड ब्रोक मीन्स पेनीलेस, पेनीलेस, दिवालिया। कट नो आइज मीन्स टू फेल टू मेक एन इम्प्रेशन, टू फेल टू मेक एन इम्प्रेशन, कोई असर नहीं डालना। कम होम टू मीन्स टू अंडरस्टैंड, टू अंडरस्टैंड, समझ में आना। हरक्यूलियन टास्क मीन्स टास्क रिक्वायरिंग ट्रेमेंडस एफोर्ट, टास्क रिक्वायरिंग ट्रेमेंडस एफोर्ट, बहुत कठिन कार्य। हॉट वाटर मीन्स ट्रबल, ट्रबल, परेशानियाँ। कम ट्रू मीन्स टू प्रूव ट्रू, सही साबित होना। कीप वंस वर्ड, टू कीप वंस प्रॉमिस, टू कीप वंस प्रॉमिस, प्रतिज्ञा पूरी करना। इन द रेड मीन्स ऑन डेप्ट, कर्ज में। किक द बकेट मीन्स टू डाई, टू डाई, मर जाना। लूज द डे मीन्स टू बी डिफीटेड, टू बी डिफीटेड, हार जाना। कीप एट बे
To keep someone at a distance. To keep someone at a distance. दूर रखना. In the long run means ultimately. Ultimately. अंततः. In a fix means in a difficult mental state. In a difficult mental state. मानसिक उलझन में. Options choice means no alternative. No alternative. कोई विकल्प न होना. Lame excuse means false excuse. False excuse. असंतोषजनक बहाना. Open secret means known to all. Known to all. सर्वविदित. Nip in the bud means to put an end to something in its initial stage. To put an end to something in its initial stage. आरंभ में ही नष्ट कर देना.